हेलो दोस्तों, एसके मशीन में आपका स्वागत है। आज हम बताएंगे सिलाई मशीन स्टैंड के बारे में। चलिए दोस्तों, सिलाई मशीन स्टैंड के अंदर बहुत ज्यादा साउंड आता है, तो वो साउंड को कैसे निकालें इस सिलाई मशीन स्टैंड के अंदर से। ये देखिए दोस्तों, सिलाई मशीन का स्टैंड में से साउंड निकालना है तो ये स्टैंड के व्हील को खोलना पड़ेगा। व्हील को खोलने के लिए पहले फर्स्ट इसका ये जो पाइंडल का जो नट होता है इसको खोलना पड़ेगा। ये वाला खोल के वो साइड में एक नट होता है वो एक खोलना पड़ेगा जब व्हील बाहर आ जाएगा। चलिए दोस्तों, एक एक करके सब कुछ खोलूँगा मैं व्हील बाहर निकाल के। उसके बाद आपको वो सोन निकालने का सब कुछ टाइट करूँगा। सोन जो आ रहा है देखिए वो सब कुछ टाइट करूँगा। चलिए दोस्तों, देखते रहिए। इसको खोलना पड़ेगा। ये वाला जो इसी के अंदर साउंड आता है बहुत ज़्यादा, इससे और बेरिंग के अंदर साउंड आता है। चलिए दोस्तों, इसको खोलने के लिए 18-19 का पाना होना पड़ेगा। 18-19 का पाना से ये वाला खुलेगा। इसको ऐसे निकालना पड़ेगा नीचे से। इसके नीचे एक नट रहता है, ये देखिए दोस्तों, ऐसा वाला एक नट रहता है नीचे साइड में। ये निकाले तो इसको निकल जाएगा ये वाला। और उसके बाद ये साइड में एक नट होता है, उसको खोलूंगा मैं। ये देखिए दोस्तों, अभी इसको तो खोल लिया है अभी। और इसको खोले बाद और इसके बाद ये वाले को खोलना पड़ेगा। ये देखिए, ये वाला नट को खोलना पड़ेगा। उसके लिए स्टैंड को सरकाते हैं। ये वाला खोलना पड़ेगा। ये वाला खोलने के लिए 14-15 पाना लगता है। ये देखिए दोस्तों, ये है 14-15 पाना। इसको ऐसे खोलेंगे। ये देखिए, अभी ये खुल गया। और इसके नट को यूज करना पड़ेगा। ऐसे वाले स्क्रू ड्राइवर से इसको खोलना पड़ेगा ऐसा। ये देखिए दोस्तों, अभी फ़िलहाल मैं खोल रहा हूँ इसको खोले बाद व्हील बाहर आ जाएगा। ये देखिए, व्हील बाहर आ गया। ये देखिए, व्हील बाहर आ गया। अभी इस व्हील के अंदर ये देखिए दोस्तों, ये वाला कितना इसके अंदर तागा हुए फंस गया है। और ये वाले को निकालने के लिए, और इसके अंदर डग होता है, फिर के ये वाला बेरिंग पूरा डग हो जाता है। इसके लिए इसको खोलना, इस नट को खोल लेना पड़ेगा। और ये वाला कचरा निकाल लेता हूँ, जो तागा फंसा हुआ है इसको निकाल लेता हूँ। ये देखिए, निकल गया। और ये वाले को लूज़ कर लेना पड़ेगा। अभी देखिए, ये वाला काड़ी को निकालना चाहिए, ज़रा लूज़ करना चाहिए, निकालना नहीं चाहिए पूरा। इसको ऐसे लूज़ करके ये नट को लूज़ कर लेना चाहिए। उसके बाद ये काड़ी आ जाएगा बाहर। ये देखिए दोस्तों, ये वाला लूज़ हो गया है। इसको ज़रा लूज़ कर लेना चाहिए, ज़्यादा भी नहीं निकालना चाहिए, पूरा नहीं निकालना चाहिए। और ये वाला निकाले बाद, ज़रा लूज़ करे बाद, यहाँ पे एक नट होता है, इसको तो नहीं है मगर दूसरे स्टैंडों को होते हैं। यहाँ पे एक नट रहता है ऐसे वाले स्क्रू ड्राइवर से, उसको भी लूज़ कर लेना चाहिए। और उसके बाद ये दिख रहे हैं आपको, ये 2 गाला है देखिए, इस तरफ एक, इस तरफ एक। इन दोनों गालों को ऐसा फिराने का रहता है। ये वाला थ्रेड रहता है। ये वाला ऐसा वाला स्क्रू ड्राइवर लेकर इसको इस तरफ से टाइट कर लेना चाहिए। ये वाले को इस तरफ लगाना चाहिए ऐसा। ये देखिए, ऐसे लगा के ऐसा वाला हैमर से ज़रा मारना चाहिए, ऐसे मारते जाना चाहिए। ये देखिए, ऐसे मारते जाना चाहिए। ये वाला बेरिंग पूरा टाइट हो जाता है। ऐसे मारना चाहिए। ये अभी फुल टाइट हो गया देखिए। अब ये घूमने के लिए भी ये नहीं हो रहा, ऐसा टाइट हो जाता है। ये देखिए, अब ये बेरिंग पूरा टाइट हो गया। अगर से इसके बीच में बहुत ज़्यादा गाला हो गया है तो ये वाला ज़्यादा टाइट नहीं होता है। इसको ज़ोर से मारना चाहिए, ज़ोर से मार के इसको, ये जो है ना, इसको पूरा घुमाना चाहिए। अब मैं इसको लूज़ करके बताऊंगा तो कैसा होता, देखिए आप।
इसको लूज करूँगा मैं अभी, इस तरफ मारूंगा मैं इसको। ये देखिए इस तरफ मारूंगा अभी मैं। अब ये लूज हो गया देखिए, ये देखिए हाथ से भी नहीं घूमता है अभी। इसको अच्छे से मारूंगा अभी, ये देखिए घूम रहा है देखिए। अब ये लूज हो गया, ये देखिए घूम रहा है देखिए अंदर से। ऐसा घूम रहे तो इसके अंदर से छर्रे पूरा निकल जाते हैं। ये छर्रे नहीं निकलना बोले तो ना, ये देखिए अभी कितना डग हो गया है देखिए इसमें। इससे क्या है बोले तो ना बहुत ज़्यादा साउंड आता है ऐसा लूज रहा तो, इसीलिए इसको टाइट कर लेना चाहिए अच्छे से। इसको अच्छे से टाइट कर लिए तो वो जो साउंड आ रहा है देखिए वो वाला निकल जाएगा। और उसके बाद इसको ऐसे मारना चाहिए, इसको ऐसे मार के टाइट कर लेना चाहिए। ऐसे टाइट करे तो ना जो जितना भी साउंड आ रहा है देखिए स्टैंड में वो पूरा निकल जाएगा। ये देखिए अभी फुल टाइट हो गया अभी। और इसके बाद हम लोग इसको ये गाड़ी को टाइट कर लेंगे। ये गाड़ी को टाइट हो गए बाद और इस नट को भी टाइट कर लेंगे, इसको भी टाइट कर लेंगे ऐसे प्लेट से, कटिंग प्लेट से टाइट करके। और उसके बाद इसको कैसे फिट करना है स्टैंड में वैसा ही फिट करना, कैसे निकाले वैसे ही फिट करना चाहिए। ये देखिए अब इस स्टैंड को मैं व्हील को उठा रहा हूँ और इसको ऐसे गाड़ी को वो साइड में रखना चाहिए, वो साइड में रख के ये देखिए गाड़ी को अंदर डालना चाहिए। गाड़ी अंदर जा रही है देखिए, अंदर गए बाद इसको ऐसे डालना चाहिए। अब ये डाले में गया और उसके बाद ये साइड में देखिए ये दिख रहा है ना आपको, ये नट ये गाले में जाना चाहिए, राइट। इसको ऐसे उठा के ऐसे उठा के इसको टाइट कर लेना चाहिए नट को। नट को टाइट कर लिए बाद ये देखिए इसको टाइट कर लिया मैं अभी, टाइट हो गया। अब इसके अंदर डग कितना भी नहीं रहना चाहिए, दिख रहा है आपको, ऐसे डग नहीं रहना चाहिए। ऐसे डग रहा तो साउंड आएगा, इसलिए इसको पूरा टाइट कर लेना चाहिए। ये नट को, ये जो बाजू का नट है ना, इसको लूज कर लेना चाहिए। इसको लूज करके इसको टाइट करना चाहिए अंदर वाले को। ये वाला टाइट हो गया अभी। इसके अंदर कितना भी डग नहीं है, दिख रहा है आपको, इसमें कितना भी डग नहीं है अभी। और इसके ऊपर का नट का जो ऊपर का नट है ना, ये वाला ऊपर का नट, इसको टाइट कर लेना चाहिए। इसका 14-15 पाना होता है, ऐसा वाला पाना लगा के इसको टाइट कर लेना चाहिए। ये वाला टाइट हो गया अभी। और उसके बाद ये वाले नट को भी टाइट कर लेना चाहिए, जो पैंडल का होता है ना, ये वाले को भी टाइट कर लेना चाहिए। अब मैं उस साइड से टाइट करूँगा। चलिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, इसको नट टाइट करने का ये वाला नीचे का नट होता है और इसको इस पैंडल में डालूंगा। इसको ऐसे पैंडल में डाल के इसको नीचे से लगाऊंगा। ये नीचे का जो रहता ना हमारे, ये वाला नीचे का नट, इसको भी ज़रा टाइट कर लेना चाहिए। ऐसा टाइट करे तो इसके अंदर का डग कम हो जाएगा। और उसके बाद इसको ऐसे लगा देना चाहिए, लगा के इसके नीचे का नट लगा देना चाहिए, राइट। ऐसे टाइट कर लेना चाहिए। और इसको 58 इंच पाना लगता है, 58 इंच पाना से इसको टाइट कर लेना चाहिए। ये देखिए दोस्तों, अब हमारा स्टैंड फुल टाइट हो गया है। और अभी स्टैंड को अभी घुमा के देता हूँ, साउंड नहीं आएगा। चलिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, साउंड पूरा कम हो गया। देखिए साउंड कितना भी नहीं है अभी, पूरा साउंड निकल गया है। चलिए दोस्तों, ऐसे ही आपका स्टैंड भी